फ्रेंड्स, इनोसेंट कलर फ्रेंड्स, तो आज हम लोग बनाने वाले हैं एक बोट। तो कैसे एक बोट बनाता है आपको देखा होगा, आपने देखा होगा। तो जिन लोगों को मेरे चैनल पर बोट बनाना नहीं आता तो उनके लिए मैं वो संदेश वो भेज रहा हूँ। और फिर आप लोग ने मेरा एक और क्रिएटिव वीडियो देखा है जिस पर मैंने प्लेन बनाया है, तो गो इट वॉच इट आउट। तो उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। तो इस वीडियो को लाइक चाहिए, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। तो अप्रैल तक आपको 27 सब्सक्राइबर्स करना होगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो मुझे एक ऐसा बोट मिला है जो अभी मैंने बनाया है ऐसा। तो मैंने वो कल बनाया है और सोचा कि आज वीडियो बनाऊं, बहुत दिन के बाद हो गया। तो एक और अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ कि मैजिक मैन और वो दोनों फरवरी पर आएगा, क्राइम पेट्रोल अप्रैल पर आएगा। अगर आप लोग ने मेरा एक वो चैलेंज कंप्लीट कर दिया तो इसके लिए आपको चाहिए एक ऐसा A4 साइज ऑफ शीट ऑफ पेपर। तो ऐसा चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले इन दोनों वो जो लाइन है ना वो मैं यहाँ तक फोल्ड करूँगा। और फिर इसको आपको ये से आपको मैं पूरी स्टेप ऐसे करके दिखा देता हूँ। तो मैं ऐसा देख रहा हूँ। तो ये है सीट। तो इसके बाद ये जो ये साइड है ना, इन दोनों साइड इसको ऐसे फोल्ड करना है। तो इसके बाद ये फिल हो गया। इसको इन दोनों साइड को ऐसे, इसको ऐसे पीछे की तरफ भी ऐसे कट देना है। ओके, इसके बाद इसको ऐसे और फिर इसको ऐसे लेना है। मुझे हाँ हो गया। इसको ऐसे शेप पर आप समझ गए। और फिर इसके बाद दोनों वो जो प्लेन साइड है ना उन सबको ऐसे इस साइड से लेना है, इस साइड ऐसे। फिर इसके बाद अंदर से ऐसा खोलना पड़ेगा। तो फिर ये बन गया। ये बोट बहुत लंबी है, इस बोट से काफ़ी ज़्यादा है ये बोट। और इन दोनों बोट के पीछे तो फिर ये बोट ऐसे चिपक सकता है। इन लोगों का एक डेकोरेशन भी है, इससे एक चप्पल मिला ना, एक ऐसे कुछ डेकोरेशन। अगर आप लोगों को इस वीडियो को अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो बाय बाय।